आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं INN चैनल में अफशां जबीन। पेश है अब तक की अहम खबरें। TRS सरबराह व चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव ने साबिक वज़ीर आज़म PV नरसिम्हा राव की दुख्तर वाणी देवी को हैदराबाद रंगारेड्डी महबूबनगर ग्रेजुएट हलके से पार्टी उम्मीदवार बनाया है। TRS ज़राए के मुताबिक वो पीर को अपनी नामजदगी दाखिल करेंगी। GHMC के साबिक मेयर बंतुराम मोहन को मतवक़े देने के लिए बड़े पैमाने पर मुहिम के बावजूद इतवार के रोज़ KCR ने गैर मुतवक्के तौर पर उम्मीदवार का ऐलान कर दिया। वाणी देवी श्री वेंकटेश्वरा ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन की सरबराह हैं, जिसके तहत कई पेशावराना कॉलेजेस हैदराबाद के माधवपुर में चलाए जाते हैं। पीर के रोज़ TRS MLC उम्मीदवार वाणी देवी ने ग्रीन पार्क में वाक़ यादगार शहीदाम पर शुहदा को ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश किया। बाद हजा वहाँ वाणी जी HMC के दफ्तर रवाना हो गई। वाणी देवी GHMC दफ्तर में MLC उम्मीदवार की हैसियत से पर्चा नामजदगी दाखिल करेंगे। खराज तहसीन पेश करने वालों में वज़रा तलसानी श्रीनिवास यादव, निरंजन रेड्डी, सबीता इंदिरा रेड्डी, मेंबर पार्लियामेंट डॉक्टर जी रंजीत रेड्डी, साबिक वजीर लक्ष्मा रेड्डी, मेंबरान असेंबली नारायण रेड्डी, श्रीनिवास रेड्डी, पटनम महेंद्र रेड्डी, मेंबरान असेंबली प्रकाश गौर और महेश रेड्डी भी शामिल थे। చెప్పినప్పుడు చాలా సంతోషం అనిపించింది, ఎందుకంటే ఎడ్యుకేషన్ అనేది మా నాయన గారి చాలా ఇష్టమైన సబ్జెక్ట్. అది గత 35 ఏళ్ళుగా నేను విద్యారంగంలో అనేక సేవలు చేస్తున్నాను, టీచర్లాగా, ఆ తర్వాత విద్యా సంస్థలు నెలకొల్పడం విషయంలో. నాకు మన ముఖ్యమంత్రి గారు ఎంతో నమ్మకంతో నన్ను ఈ క్యాండిడేట్గా సెలెక్ట్ చేసినందుకు తప్పకుండా నేను అంతే పరిశ్రమ చేసి ఈ రంగంలో నేను సర్వీస్ చేయగలనని అనుకుంటున్నాను. తప్పకుండా మనఃపూర్వకంగా నేను ఈ సర్వీస్ విద్యా రంగంలో పట్ల ఉన్న కొంచెం నాకు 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 నాకున్న అవగాహనతో రాష్ట్ర స్థాయిలో కానీ ఇతర ఏ స్థాయిలో కానీ దేశ స్థాయిలో కానీ నా సర్వీసెస్ ఎట్లా ఉన్నా కూడా తప్పకుండా నేను కష్టపడి నా మీద ముఖ్యమంత్రి గారికి ఇంత. वज़ीर IT KT रामाराव ने बेगमपेट की ककतिया होटल में मुनक़िदा बायो एशिया 2021 को मुखातिब करते हुए बताया कि दुनिया भर में कोरोना वबा की वजह से कई एक चैलेंजेस का सामना कर रहा था, लेकिन तेलंगाना के हेल्थ केयर वर्कर्स, साइंटिस्ट, डॉक्टर्स, फ्रंटलाइन वर्कर्स वैक्सीन की तैयारी में मसरूफ थे और दुनिया भर में हैदराबाद को इस बात का एहसास हासिल हुआ कि यहाँ कोरोना वैक्सीन तैयार की गई, जिसके लिए डॉक्टर कृष्णा और इनकी सारी टीम काबिल मुबारकबाद है। उन्होंने बताया कि वैक्सीन की तैयारी से कबल दुनिया भर के 71 ममालिक के माहिरीन और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने हैदराबाद के बायोटेक मुआयना किया। KT रामा राव ने बताया कि फार्मा के मामले में तेलंगाना का कोई मुकाबला नहीं कर सकते। इस मौके पर सेक्रेटरी महकमा सनत JS रंजन, डॉक्टर कृष्णा और दिगर मौजूद थे। Thank you, sirs, for doing the honors. It's time. I now request the man who leaves no stone unturned to strengthen and showcase the life sciences sector of Telangana to the world. Our chief guest, Honorable Minister. Facility with a capacity of about 450 million doses annually. All these highlight and augment the position of Hyderabad as the vaccine capital of the world. I'm extremely confident that significant global population will be immunized with vaccines produced in Hyderabad. This is no small feat to accomplish. Each time I travel, each time I meet people in various countries, investors in various countries, I keep saying, next time one of your children is getting a vaccine shot, there's 1 in 3 chance that it could have been manufactured in Hyderabad. And today I'm delighted that, you know, the world is taking cognizance of this fact. Our dream and vision of growing the life sciences industry in Telangana to over $100 billion looks plausible, and we remain absolutely committed to it. I'd like to highlight that even after the widespread health and economic distress caused by COVID-19 pandemic, the life sciences sector in Telangana has responded brilliantly with resilience and has witnessed tremendous growth during the last year. Life sciences sector in the last year
has attracted new investments to the tune of about 3,700 crores of rupees and with an employment potential of 14,000 people directly. A feather in our cap has been the approval of Umbralisib for cancer treatment. It's historic. It is historic because this is the first drug ever discovered in India and approved by US FDA. I am extremely proud that this discovery of Umbralisib is led from Incogen's facility in Genome Valley. This year, Genome Valley also witnessed large pharmaceutical companies announcing expansion plans. Sai Life Sciences, a leading contract research organization, inaugurated its new research and development center in Genome Valley with an investment of about rupees 400 crores. I saw Krishna somewhere. Compliments to his entire team on that. وزیر صحت اٹالا راجندر نے اپنے محکمے کے عہدیداروں کے ساتھ ایک اجلاس کا انعقاد عمل میں لاتے ہوئے سال 2021 اور 22 کے بجٹ کی تیاری کے سلسلے میں عہدیداروں کے ساتھ تبادلہ خیال کرتے ہوئے اس بات کی ہدایت دی کہ آئندہ ماہ پیش کیے جانے والے ریاستی بجٹ میں محکمے صحت کے لیے مختص کیے جانے والے بجٹ کے سلسلے میں جامع تجاویز پیش کریں. گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن میئر گدوال وجے لکشمی، ڈپٹی میئر ایم سری لتا ریڈی نے آج جی ایچ ایم سی کے دفتر پر صبح 9:30 بجے اپنے عہدے کا جائزہ لے لیا. جائزہ لینے سے قبل میئر ڈپٹی میئر نے خصوصی پوجا کی، اس کے بعد جائزہ لیا. میئر کے لیے جی ایچ ایم سی دفتر کی 7th منزل پر میئر کے چمبر مختص کیا گیا. تعجب کی بات ہے کہ وزیر بلدی نظم و نقص کے ٹی آر اس تقریب میں شرکت نہیں کی. مندیر سے اتحاد المسلمین کی مدد سے وجے لکشمی کے عہدے پر سری لتا ڈپٹی میئر کے عہدوں پر فائز ہوئی. గొప్ప మహిమ కలిగారు, గౌరవ ప్రభావాన్ని ధరింపజేసి మేడం ఓకే మేడం సెకండ్ کارگزار صدر پردیش کانگریس کمیٹی و رکن پارلیمنٹ ریمنت ریڈی نے سابق وزیر اعظم پی وی نرسیمہ راؤ کے خاندان کے افراد سے خواہش کی کہ وہ
केसीआर के जाल में ना फंसे। कांग्रेस पार्टी ने पीवी नरसिम्हा राव को मुल्क का सबसे बड़ा एजाज देते हुए वजीर आजम के ओहदे पर फायज किया। आज जी एजेंसी के ऑफिस के बाहर INN से बात करते हुए रेवंत रेड्डी ने कहा कि कांग्रेस ने सरपरस्त वजीर आजम के ओहदे पर एजाज से पीवी को नवाजा। आज TRS अपनी शिकस्त को पीवी खानदान पर डालने के लिए उन्होंने ग्रेजुएट इलाके का उम्मीदवार बनाया। अगर KCR को पीवी के अफराद खानदान की अहमियत का अंदाज है तो इन्हें राज्यसभा के लिए नामजद करें। रेवंत रेड्डी कांग्रेस ग्रेजुएट इलाके उम्मीदवार डॉक्टर जी जाना रेड्डी के पर्चा नामजदगी के इतकाल के बाद कहा कि TRS पार्टी अपनी शिकस्त को छुपाने पीवी के खानदान को कुर्बानी का बकरा बनाया। तीन बार यहाँ पर एक ग्रेजुएट MLC इलेक्शन हुए, कभी भी TRS पार्टी नहीं जीती, तो अभी भी जीतने का उम्मीद ही है, चाहे फोर्थ प्लेस या फिफ्थ प्लेस आने वाले हैं। ऐसे जगह में पीवी नरसिम्हा राव परिवार को देकर उनके परिवार को अपमान करने के लिए KCR कोशिश कर रहे हैं। उनके परिवार को मेरे तरफ से एक ही रिक्वेस्ट है, KCR के जाल में फंसना नहीं, क्योंकि कांग्रेस पार्टी आपके परिवार को पूरा दुनिया में जितना बड़ा पोजीशन देना है, गौरव देना है, उतना दे दिए। अभी ये छोटे मोटे पोजीशन के लिए KCR के जाल में फंसना नहीं। KCR उनको पहले ही पता है वो हार जाने वाले हैं, इसीलिए हार को पीवी नरसिम्हा राव के किताब में उनके हिसाब में लिखने के लिए ऐसे काम कर रहा है, तो ये हर किसी हाल कोई मानते नहीं। हम लोग कांग्रेस पार्टी, ये एग्रीकल्चर डॉक्टर है, PhD डॉक्टर है, तो सब कुछ चिन्ना रेड्डी से बेहतरीन कोई आदमी नहीं है। हम लोग मेहनत करते हैं कांग्रेस पार्टी को जिता लेते। सर आपको क्या लगता है कि पीवी नरसिम्हा राव, उनको पता ही है यहाँ पर TRS पार्टी हारने वाली है। जब हार TRS उम्मीदवार और हल्के MLC ग्रेजुएट नलगुना खम्मम वरंगल पीर राजेश्वर रेड्डी ने पीर के रोज जंगगांव में अपनी इंतखाबी मुहिम चलाते हुए राय दहिंदों से मुलाकात की और बताया कि गुज़िश्ता 6 सालों के दौरान तेलंगाना की TRS हुकूमत वजीर आला के चंद्रशेखर राव की क्यादत में मुख्तलिफ सरकारी महकमे जात में बिलखसूस पुलिस, बरकी पंचायत राज, RNB और दिगर में बड़े पैमाने पर तकर्रात अमल में लाए। मुस्तकबिल में 50,000 जायदादों पर तकर्रात अमल में लाए जाएंगे। पब्लिक सर्विस कमीशन एजेंसी का चाला एजेंसी उठाई, अभी एजेंसी रिक्रूटमेंट एजेंसी, दाने द्वारा 35,000 उद्योग 108 नोटिफिकेशन अभी घंटा चक्रपाणि गार मन गवर्नर दर प्रजेंटर चेस्ता 35,000 चिंता कदा मे वोड़ अंत मेरे 35,000 इच्छी कदा इंका 65,000 इपड़ा को मन क्वेश्चन 35,000 अभी पब्लिक सर्विस कमीशन अति पेद रिक्रूटमेंट एजेंसी वाला पुलिस डिपार्टमेंट 32,000 उद्योग 32,000 उद्योग नोटिफिकेशन ఎప్పుడు ఇబ్బంది కాకుండా అన్ని ఇచ్చినాను కూడా 31,900 చేంజ్ ఉంటే అన్ని చేసుకున్నాం, ఇవాళ మరలా కూడా దరిదాపుగా 10-12,000 అవుతుంది। हल्के ग्रेजुएट MLC नलगुंडा वरंगल खम्मम से BJP उम्मीदवार परमिंदर रेड्डी ने अपने पर्चे नामजदगी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर नलगुंडा ऑफिस में दाखिल किया। इस मौके पर सदर रियासती BJP व रुकन पार्लियामेंट बंडी संजय और दिगर खायदीन मौजूद थे। बंडी संजय ने तालीमी याफ्ता नौजवानों से अपील की कि वो धोखेबाज और खानदानी TRS हुकूमत को सबक सिखाते हुए MLC इंतखाबात में BJP उम्मीदवार के हक में अपने वोट का इस्तेमाल करते हुए BJP की काउंसिल में BJP की ताकत में इजाफा करें और दोबारा की तरह दोनों MLC निशिस्तों पर BJP को कामयाब करें। मना मुक्कु पचलारने अनेक मंदी तेलंगाना बिड्डलु तेलंगाना कोसम तीव्रंगा तपिंची तम ओक प्राणालु अर्पिंचारो बलिदानं चेशारो आ बलिदान त्यागाल पैन एर्पड्ड ई प्रभुत्वं अमरवीरुल आशयालनु तुंगलो दोक्किंदी। నిరుద్యోగులకు ఉద్యోగాలు లేవు, వృత్తి లేదు, ఉద్యోగులకు PRC లేదు, వారికి అనేక సమస్యల పరిష్కారం లేవు, రైతుల సమస్యలు అదే విధంగా ఉన్నాయి, లోన్లు మాఫీ చేయలేదు, వాళ్ళ దళితులకు 3 ఎకరాల భూమి ఇవ్వలేదు, దళిత ముఖ్యమంత్రిని చేయలేదు, మరి బలహీన వర్గాలకు కానీ గిరిజనులకు కానీ ఇవాళ వాళ్ళకు భూములు ఇవ్వవలసింది ఈ ప్రభుత్వం గుంజుకుంటున్నది। BJP के उम्मीदवार ग्रेजुएट हल्के M रामचंद्र राव ने वजीर आला के चंद्रशेखर राव पर इल्जाम आयद किया कि वो अपनी नाकामी को छुपाने साबिक वजीर आजम PV नरसिम्हा राव के दुख्तर को ग्रेजुएट हल्के से उम्मीदवार बनाया।
आईएनएन से बात करते हुए रामचंद्र राव ने कहा कि पीवी नरसिम्हा राव के खानदान की अक्सरियत बीजेपी के साथ है और आज पीवी नरसिम्हा राव के पोत्र पीवी सुभाष ने एन रामचंद्र राव की तायद पर पर्चा नामजद की दाखिल किया। रामचंद्र राव ने कहा कि उन्होंने अपनी मियाद के दौरान बेरोजगारी, असातिजात के मसाइल के अलावा कई अहम उमूर पर कानून साज काउंसिल में हुकूमत पर दबाव बनाया है। हैदराबाद रंगारेड्डी महबूब नगर के जो एमएलसी ग्रेजुएट कॉन्स्टिट्यूंसी का नॉमिनेशन था, मैंने नॉमिनेशन डाला है। इस नॉमिनेशन में मैं मेरे साथ जो है पीवी नरसिम्हा राव जी के पोते सुभाष जी, हमारे बार कौंसिल के चेयरमैन नरसिम्हा रेड्डी जी और हमारे पार्टी के नेता पेरा शेखर जी, ये सब थे और उनके साथ आज नॉमिनेशन हम डाले हैं। बड़ी संख्या में कार्यकर्ता आए हुए हैं और उसके बाद जो है यहाँ पर आज हमको पूरा विश्वास है कि भारतीय जनता पार्टी ये सीट जीतेगी। यहाँ पर मुख्यमंत्री भी खड़े हैं तो वो भी हारेंगे, उनका बेटा भी खड़े तो हारेंगे। ये सीट बीजेपी के लिए रिजर्व है, बीजेपी के लिए आज जनता हो या पढ़े लिखे हो लोग हो, आज बीजेपी को जिताने के लिए तुले हुए हैं, उनका संकल्प है वो जिताएंगे। मैंने 6 साल से कई चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव महबूबनगर हैदराबाद रंगारेड्डी ग्रेजुएट जिमले के TRS उम्मीदवार के तौर पर साबिक वजीर आजम पीवी नरसिम्हा राव के दुख्तर वाणी देवी को पार्टी टिकट दिया, जिसके बाद से कांग्रेस पार्टी कायदीन में हलचल मच गई है। इस सिलसिले में कांग्रेस के सीनियर कायद पूनम प्रभाकर ने रद्दअमल का इजहार करते हुए कहा कि TRS पार्टी वाणी को MLC का टिकट देकर सियासी मफाद हासिल करने की कोशिश कर रही है। उन्होंने कहा कि अगर TRS वाकई ही पीवी नरसिम्हा राव से मोहब्बत रखती हैं और इनके दुख्तर का एहतराम करती हैं तो इनके दुख्तर वाणी को राज्यसभा का रुकन बना दें या फिर गवर्नर के कोटा में नामजद MLC बनाएं। उन्होंने TRS पार्टी को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। हैदराबाद MLC अभ्यर्थिगा गौरव पीवी नरसिम्हा राव गारी कूतुर्नी अभ्यर्थी चेसी TRS पार्टी राजकीय लब्धि की आलोचन चेस्ता उंदी। तलसारी श्रीनिवास यादव माट चूस्तू पीवी नरसिम्हा राव गारिनी गौरविंची अभ्यर्थुलंता राजीनामा चेयालि विड्रा कावालंटा उन्नाडु। नेनु अडुगुतानु निजंगा पीवी नरसिम्हा राव गारि मीद प्रेम उंटे तेलंगाणा बिड्डगा मीरु गौरविंचालनी आलोचन उंटे वाणि अक्क गारिकि राज्यसभ इव्वंडि लेदा गवर्नर कोटलो नामिनेटेड MLC इव्वंडि। अभ్యర్థులు ఎవరు దొరకక పోటీ పెట్టాలా లేదా అనే ఆలోచనలు ఉన్నటువంటి సందర్భంగా పివి నరసరావు గారి కుటుంబాన్ని రాజకీయ లబ్ధికి ఉపయోగించుకునేటువంటి తీచ స్థితికి దిగజారినారు మీరు ఇవాళ రాజకీయాల్లో। నేను ఒకటే డిమాండ్ చేస్తున్నా, పివి నరసరావు గారి కుటుంబాన్ని నిజంగా మీ పార్టీ గౌరవించినట్టయితే వాడి అక్క గారికి పివి నరసరావు గారి కూతురు MLC इलेक्शन के मौके पर बीजेपी MP धर्मापुरी अरविंद ने KCR हुकूमत की पॉलिसियों पर चौंकाने वाले तस्वीरें किए हैं। उन्होंने सनसनीखेज रिमार्क्स करते हुए कहा कि TRS महबूबनगर MLC की नशिस्त पर मुकाबला नहीं कर पाने के खौफ से ही दूसरी पार्टी की हिमायत कर रही है। अरविंद ने कहा कि रियासत की अवाम TRS को किसी भी इंतखाब में शिकस्त देने के लिए तैयार है। उन्होंने यकीन दिलाया कि बीजेपी उम्मीदवार रामचंद्र राव हैदराबाद के रंगारेड्डी महबूबनगर ग्रेजुएट हलके से कामयाबी हासिल करेंगे। उन्होंने तनकीद करते हुए कहा कि साबिक वजीर आजम अंजहानी पीवी नरसिम्हा राव की बेटी वाणी को CM KCR ने उम्मीदवार के तौर पर मुकर्रर किया है, जिसे ऐसा लगता है कि TRS को शिकस्त का खौफ सता रहा है, इसलिए ही दूसरी पार्टी की ताकीद कर रही है। నిన్ను ఓడగొట్టే నిర్ణయం రాష్ట్ర ప్రజలు ఏ ఎన్నికలు వచ్చినా కూడా తీసుకోవడం జరిగింది। క్లియర్గా రామచంద్రరావు గారు భారీ మెజారిటీ తోటి గెలుపొందుతున్నారన్న సంకేతాలు చాలా క్లియర్గా ఉన్నాయి। రామచంద్రరావు గారికి మరోసారి నేను శుభాకాంక్షలు అభినందనలు తెలియజే मुंबई हाई कोर्ट ने इनकलाबी राइटर्स एसोसिएशन के रहनुमा वरावरा राव को मशरूत बुरी जमानत मंजूर कर ली है। जस्टिस SS शिंदे और मनीष पटेल के दो अददी बेंच ने ऐलान किया कि तबीयत खराब होने की वजह से इन्हें 6 माह के लिए जमानत मिल जाएगी। वरावरा राव जो 28 अगस्त 2018 को यलगर प्रसिद्ध भीमा कोरेगांव केस में गिरफ्तार हुए थे, अदालती रिमांड में हैं और इन्हें मुकदमे का सामना है। उन्होंने सेहत की बुनियादों पर जमानत के लिए मुंबई हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की है। ताहम हाई कोर्ट ने दो तरफा ट्रिब्यूनल वरावरा राव को जमानत मंजूर कर ली, जिसने इसे अगले 6 माह तक मुंबई नहीं छोड़ने का हुक्म दिया। इसी तरह यह भी मशवरा दिया गया था कि इस मुकदमे की समाअत के हवाले से कोई अवामी बयान ना दिए जाए।
अब तक के लिए इतना ही, देखते रहिए आईएनएन चैनल। खुदा हाफिज़।